हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत करते हैं और एक नए वीडियो में। तो आज है डे 2 ऑफ हाउ टू मेक ए रिचार्जेबल टेबल फैन। देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं आज इसका बॉडी है वो बनाऊंगा फैन का। इसके लिए मैं MDF बोर्ड के ऊपर फेविकॉल लगा दे रहा हूँ एकदम अच्छे तरीके से, और इसको मैं सेट कर दूंगा एकदम अच्छे तरीके से। देख सकते हो फ्रेंड्स, और इसमें मैं फेविक्विक भी यूज़ करूँगा, फेविकॉल और फेविक्विक दोनों ग्लू मैं यूज़ करूँगा इसको जोड़ने के लिए। तो जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, ऐसा नया नया और यूनिक गैजेट देखने के लिए। और इस टर्म से हमें देख रहे हो तो फॉलो ज़रूर कर देना।